भाइयों और बहनों, मेरे सभी मित्रों, कोविड-19 की दूसरी लहर बहुत ही भयंकर है। इसमें ड्राई कफ होता है और 1 या 2 दिन के अंदर ही फेफड़ों को अफेक्टेड कर देता है। ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें कि सूखी खांसी, ड्राई कफ फेफड़ों को बहुत जल्दी घेर लेता है और इसमें सांस लेना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसीलिए आज सभी हॉस्पिटल्स में ऑक्सीजन की बहुत मारामारी चल रही है। तो ऐसे कफ को, जो ड्राई कफ है, इसको दूर करने के लिए और ये ड्राई कफ हो ही ना, उसके लिए मैं एक सीधा साधा सरल उपाय बता रहा हूं। ये है काली मिर्च का पिसा हुआ कपड़छन पाउडर और ये है सौंठ, ड्राई जिंजर का पाउडर है, कपड़छन है। ये काली मिर्च, ब्लैक पेपर है और ये है हनी। तो जिनको कफ पैदा ना हो उसके लिए मैं बता रहा हूं। सबसे पहले इसका देखिए, कम से कम 2 चुटकी ये ब्लैक पेपर, काली मिर्च का डाल लो और ये सौंठ ड्राई पाउडर का भी उतना ही डालें, 1 से 2 चुटकी बस। बाकी का 5 ml से 10 ml, 5 से 10 ml इसमें शहद मिला दें और शहद को इस तरह से मिला लें। तो ये थोड़ा कम रह गया और मिलाता हूं थोड़ा शहद। ये जो है इस तरह से, तो मैंने लिया ब्लैक पेपर, काली मिर्च का 2 चुटकी पाउडर और सौंठ ड्राई जिंजर का 2 चुटकी और 10 ml मैंने इसका शहद लिया। ये बन गया एक अवलेह। इसको अगर जिसको बिल्कुल भी खांसी और ड्राई कफ नहीं है और केवल बचत करना चाहता है, वह इसको रोजाना 1 बार ले। और जिनको ड्राई कफ हो रहा है, शुरू हुआ है, वो सुबह और शाम के खाने से 1-1.5 घंटा पहले ले लें। तो सुबह और शाम के प्रयोग से केवल 5 दिन के अंदर ही ड्राई कफ, सूखी खांसी, गले से में बनना बंद हो जाएगी। ये बहुत सीधा साधा सरल उपाय बताया। और ये जो अवलेह है, इसको चाटेंगे। छोटे बच्चों को केवल इतना ही देंगे, 1 उंगली में जितना आता है। तो आप देखेंगे कि कफ मेल्ट होकर पेट में चला जाएगा और मल द्वार से बाहर निकल जाएगा। तो ये कफ को मेल्ट करने का और कफ ना बने, इसके लिए मैंने एक सीधा साधा सरल उपाय बताया। मित्रों, अगर ये मेरा चैनल आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ नमस्कार। नेत्रपाल दुर्गादास कुशवाहा, छतारी।